अगर आपके पास पहले से बड़े पौधे हैं और आप उनसे छोटे पौधे तैयार करना चाहते हैं तो आप नर्सरी में बिल्कुल पैसे मत वेस्ट कीजिए। आप खुद घर पे तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना कुछ लागत के, और बहुत शानदार रिजल्ट। और फर्स्ट ईयर से आप फ्रूट का आनंद ले सकते हैं। मैं कुछ दिखाता हूँ आपको, मैंने तैयार किए हुए, जैसे इस मेथड से डायरेक्ट इतना बड़ा पौधा तैयार होगा आपका, जो करीबन अगर आप नर्सरी से लाओगे तो 500-600 रुपये का पौधा पड़ेगा। वो आप खुद घर पे तैयार कर सकते हो, वो भी निःशुल्क। इसका पूरी लॉन्ग वीडियो डाल रखी है मैंने, आप ज़रूर चेक कीजिए। बिल्कुल बेसिक से एक्सप्लेन कर रखा है उसमें, कैसे एयर लेयरिंग करनी है और कैसे एयर लेयरिंग सक्सेसफुल होती है।